ये देखें, जब ये ऑपरेट हो गया, इसको मैं क्या करूँगा, इसको ठंडे पानी में डालेंगे कि ये फंक्शनल है या नहीं है। जब हीट अप हुआ तो इसने किसी सर्किट को ऑपरेट करवा दिया, जब ठंडा होगा तो इसको ऑफ़ करवाना चाहिए। ये देखिए, इसने ऑफ़ करवा दिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वसीम इलेक्ट्रॉनिक्स की तरफ से तमाम दोस्तों को खुशामदीद, वेलकम। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर आप मेरी फ्यूचर वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के इस सेशन में हम बात कर रहे हैं कि थर्मल स्विच क्या है। व्हाट इज़ अ थर्मल स्विच? थर्मल स्विच किसी भी बॉडी के टेम्परेचर को सेंस करके किसी सर्किट को एक्टिवेट या डीएक्टिवेट करवाने के काम आता है। इसके स्ट्रक्चर में देखेंगे तो एक तो सबसे पहले इसके दो इलेक्ट्रिकल कनेक्शन हैं। इलेक्ट्रिकल कनेक्शन में इसके अंदर क्या है कि एक ये कॉन्टैक्ट है, इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्ट है। जिस तरह हम एक नॉर्मल स्विच को ऑपरेट करते हैं हाथ की मदद से, इसको ऑपरेट किया तो यहाँ से यहाँ कनेक्शन हो जाएगा, यहाँ से यहाँ कनेक्शन हो जाएगा, और जो ही इसको ऑफ़ करेंगे तो ये डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो थर्मल स्विच के अंदर क्या होता है कि यहाँ के एक बाई मेटालिक प्लेट लगी हुई होती है, एक ऐसे लीवर होता है कि इसके अंदर एक इस तरह प्लेट लगी हुई होती है जो कि टेम्परेचर के चेंज होने से इसका लीवर अप या डाउन होता है। क्योंकि टेम्परेचर बढ़ेगा, ये अप या डाउन, एक्सटेंड या रिट्रैक्ट होगी, ये फैलेगी या सिकुड़ेगी। या तो ये स्विच क्लोज होगा या ये स्विच ओपन हो जाएगा। अभी होता क्या है कि इस बॉडी के ऊपर अगर मैंने इस स्विच को लगा दिया, यहाँ पे दो स्क्रू लगेंगे, एक स्क्रू ये लग गया, एक ये लग गया। इसके इस्तेमाल कहाँ पे हैं? एक तो हम कह सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉनिक्स कार आ रही हैं, जो हाइब्रिड कार्स आ रही हैं, उन कारों के अंदर उसके रेडिएटर फ़ैन को चलाने के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है। जो ही उसका टेम्परेचर एक ख़ास लेवल तक पहुँचेगा, उसके बाद कूलिंग फ़ैन ऑन हो जाएगा। पावर सेविंग के लिए लगाया जाता है ताकि हर वक्त कूलिंग फ़ैन ना चले। तो क्या होगा, जो ही इस बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज़ होगा, इसके इंक्रीज़ होने से इस स्विच के अंदर लगी हुई ये बाईमेटालिक प्लेट एक्सटेंड करेगी। जब एक्सटेंड करेगी तो इस स्विच को अपनी तरफ क्लोज़ कर लेगी। जब क्लोज़ होगी तो यहाँ पे जो करंट आ रही है वो गुजर के, जब ये स्विच इधर मेक हो गया तो ये करंट आगे जाके किसी सर्किट को एक्टिवेट कर देगी। दूसरी मिसाल ये देता हूँ कि जैसे हमारे पास घरों के अंदर माइक्रोवेव ओवन इस्तेमाल किए जाते हैं, तो अगर उसके अंदर किसी किस्म का कोई फॉल्ट आ जाए, उस लेवल से ज़्यादा उसका टेम्परेचर हो जाए जो हमने सेटिंग की है, तो ये स्विच क्या करेगा, ऑन होके पूरी इलेक्ट्रिक करंट को डिस्कनेक्ट कर देगा, पूरी लाइन को डिस्कनेक्ट करवा देगा। ये एज अ सेफ्टी पर्पज़ यूज़ किया जाता है, और ये एक ऑटोमेटिक स्विच के तौर पे काम किया जाता है किसी सर्किट को एक्टिवेट डीएक्टिवेट करने के लिए। इसको टेस्ट कैसे किया जाता है? हम कैसे जानेंगे कि ये स्विच ठीक है या नहीं है? उसके लिए देखें, सबसे पहले हमें चाहिए क्या, मल्टीमीटर, पानी, ठंडा पानी, कोल्ड वाटर, और एक हम सिगरेट लाइटर लेंगे इसको हीट अप करने के लिए। मल्टीमीटर को आप सेट करेंगे या तो ओहम पे, अगर आपके पास ओहम सेटिंग है तो ओहम पे सेट करेंगे, या आप कंटिन्यूटी पे सेट करेंगे। इसके बाद आपको कोल्ड वाटर चाहिए, ठंडा पानी चाहिए, और अगर आपके पास बर्फ़ का टुकड़ा है, आइस है, तो वो ले लीजिए, नहीं तो ठंडा पानी, कोल्ड वाटर हो, और एक आपको सिगरेट लाइटर या हॉट एयर गन कोई भी आप ले सकते हैं। मैं यूज़ करूँगा सिगरेट लाइटर, तो ये लाइटर को यूज़ करेंगे। इसको हीट अप करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, जैसे मैंने बताया कि ये किसी भी बॉडी के टेम्परेचर को सेंस करता है। जो भी इस बॉडी की हीट होगी वो थर्मल कंडक्टेंस के ज़रिए यहाँ से ट्रांसफ़र होगी इस चैम्बर के अंदर, इसकी बॉडी के अंदर। तभी इसको हम देखते हैं। सबसे पहले हम मल्टीमीटर को चेक करेंगे, इसके बाद इसको ये मैंने कनेक्ट किया तो ये देखें ये ओपन है। ये वाला थर्मल स्विच एक ख़ास टेम्परेचर पे जाके, क्योंकि कार के अंदर लगाया जाता है, कार के फ़ैन को, रेडिएटर फ़ैन को चलाने के लिए, टेम्परेचर को सेंस करने के लिए, जब उसका टेम्परेचर एक ख़ास लेवल तक इंक्रीज़ करता है तो ये स्विच मेक करता है
और क्या करता है कि फ़ैन की सप्लाई को कनेक्ट करवा देता है। ये देखिए, मैं भी इसको हीटअप करूँगा। ये देखें, जब ये ऑपरेट हो गया, इसको मैं क्या करूँगा, इसको ठंडे पानी में डालेंगे कि ये फंक्शनल है या नहीं है। जब हीटअप हुआ तो इसने किसी सर्किट को ऑपरेट करवा दिया, जब ठंडा होगा तो इसको ऑफ़ करवाना चाहिए। ये देखिए, इसने ऑफ़ करवा दिया। इट मीन्स कि एक ख़ास टेम्परेचर पे पहुंचने पर इसने इस सर्किट को ऑन करवा दिया, इस स्विच को मेक करवा दिया। जब इसका टेम्परेचर इंक्रीज़ हुआ तो इसने स्विच को ऑन करवा दिया। अभी मैं दोबारा दिखाता हूँ। ये देखें, अभी ये रूम टेम्परेचर पे है तो ये ऑफ कंडीशन में है, इस तरह है। जो ही टेम्परेचर इसका बढ़ेगा, इसको मैंने हीटअप किया, हीटअप करने के बाद ये स्विच ऑन हो गया। जब अभी एक ख़ास टेम्परेचर पे ये वापस आएगा, टेम्परेचर इसका बॉडी रूम टेम्परेचर पे आएगा, तो फिर देखेंगे ये क्या रिस्पांस देता है। इसको हम चेक करेंगे। रूम टेम्परेचर पे आने पर इसको खुद ब खुद डिस्कनेक्ट होना चाहिए। जब ये अभी ये मेक कंडीशन में है, क्योंकि जब इसका टेम्परेचर बढ़ा है तो बढ़ने से ये डायाफ्राम ने इसको नीचे खींचा है। जब नीचे खींचा है तो ये इलेक्ट्रिकल कांटेक्ट यहाँ से करंट होती हुई इसके अंदर से होती हुई मल्टीमीटर में कब सर्किट कंप्लीट कर रही है। इसको हम क्या करेंगे, ठंडा करेंगे। ठंडा किया तो ये ऑफ हो गया। ये देखिए, इसको अभी हीटअप करेंगे। हीटअप किया, ये देखिए, हवा देने से ये कूल डाउन हो गया। हर थर्मल सेंसर, हर थर्मल स्विच, उसका एक ख़ास टेम्परेचर होता है। उस टेम्परेचर के ऊपर जाके वो ऑपरेट होता है, मेक ब्रेक करता है। ये थर्मल सेंसर ये माइक्रोवेव ओवन के अंदर लगाया जाता है, जो कि सेफ्टी के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। इसको एज अ यूज़फुल डिवाइस इस्तेमाल किया जाता है कार के टेम्परेचर को बचाने के लिए, कि उसका रेडिएटर उसको ऑन ऑफ करता रहे, एनर्जी भी सेव रहे, बैटरी भी बची रहे और इंजन का टेम्परेचर भी हाई ना हो। एक ख़ास टेम्परेचर पर जाकर ये उसको ओपन या क्लोज़ करवा देगा। ये वाला थर्मल सेंसर एक स्पेशल टेम्परेचर पे जाके जो पावर सप्लाई है उसको कट करवा देगा। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप मेरी फ्यूचर वीडियोस देखना चाहते हैं तो बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अगर किसी तरह का कोई कमेंट हो या आपको ये वीडियो कैसी लगी तो लाजमी अपनी राय सजेशन में लिखिए, कमेंट में लिखिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।